दोस्तों, इस गांव का सरपंच इन गांव की सारी महिलाओं को एक बहुत ही आसान चैलेंज देता है, जिसमें इनको बस इस बॉल को यहाँ से छोड़कर इन तीनों घूमते हुए डिब्बों में से किसी एक में पहुंचाना होता है। जो भी ऐसा कर देगा उसे इनाम में एक न्यू महिंद्रा की स्कूटी दी जाएगी। फिर महिंद्रा की स्कूटी का नाम सुनकर गांव की सभी मांगे यहाँ इकट्ठा होकर एक एक करके आकर इस गेम को जीतने का ट्राई करती है, लेकिन कोई भी माँ इस बॉल को इन डिब्बों में पहुंचा नहीं पा रही। तभी एक बहुत गरीब माँ आती है और कहती है, आज तो मैं अपने बच्चों के कॉलेज जाने के लिए इस गेम को जीत के दिखाऊंगी। देख लेना, आपको क्या लगता है ये माँ सच में इस गेम को जीत पाएगी? आगे देखने से पहले खाटू श्याम जी का नाम लेकर वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना और कमेंट बॉक्स में हारे का सहारा बाबा श्याम हमारा लिख देना। ये क्या दोस्तों, ये माँ तो सच में इस गेम को जीत जाती है। मतलब गजब यार, माँ तो